हाँ जी, 10 लाख चैलेंज के डे 8 में आप सभी का स्वागत है। तो आज जो क्या उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा किचन्स के बारे में कि किचन्स हमारे पास हैं किस टाइप की। तो हमारे पास ढेरों टाइप की किचन है, जो भी आप डिज़ाइन कहोगे वो बना देंगे, चाहे आपके फेवरेट प्लेयर के जर्सी की किचन हो या फिर आपके नाम की किचन या फिर आपके हाउस नंबर या किसी से भी जो भी आपके मन में आप सोच सकते हैं ना, उस टाइप की किचन हम बना देंगे। और बात करें आज के ऑर्डर की, तो हमारे पास आज 2 ऑर्डर आए थे, जिसमें से एक को तो बनाना है 2-3 हफ्तों में, वो हम बाद में बना देंगे। और एक ऑर्डर आया था किचन का, जो आप देख सकते हैं। और आज के लिए बस इतना ही। ओके, थैंक यू सो मच।